आपने अब तक भारत की भूतिया जगहों के बारे में तो सुना ही होगा, लेकिन क्या आपने कभी भारत की भूतिया रेलवे स्टेशनों के बारे में सुना है? जरा सोचिए कि आप रेलवे स्टेशन पर खड़े हैं, तभी आपको किसी का होने का एहसास होता है। आपका दिल बेचैनी से भर जाता है कि तभी आप देखते हैं कि आपके सामने कोई खड़ा है। उसके बाद जो होता है उसकी आप भली भांति कल्पना कर सकते हैं। भारत ही नहीं, दुनिया में कई ऐसे रेलवे स्टेशन हैं जो भूतिया हैं, जिनके बारे में यह माना जाता है कि यहाँ आत्माएं भटकती हैं। कुछ स्टेशन तो ऐसे हैं जिन्हें भूतों के डर से बंद भी कर दिया है। आज हम उन्हीं भूतिया रेलवे स्टेशनों के बारे में बताने जा रहे हैं, जहाँ अकेले जाने से इंसान की रूह कांपने लगती है। पहला, बड़ोग रेलवे स्टेशन, शिमला। शिमला का बड़ोग रेलवे स्टेशन काफी भूतिया है। लोगों की माने तो यहाँ इस जगह पर इंजीनियर की आत्मा का वास है। ब्रिटिश काल में कर्नल बरोग नाम का ब्रिटिश इंजीनियर था, जिसे इस टनल बनाने की जिम्मेदारी दी गई थी। कहा जाता है कि यहाँ एक इंजीनियर ने अन्य कर्मचारियों के सामने अपमानित होने के बाद आत्महत्या कर ली थी। इंजीनियर इस बात को लेकर बेहद परेशान हो गया और एक दिन अपने कुत्ते को लेकर सुबह टहलने निकला और खुद को गोली मार ली। बरोग को अर्धनिर्मित टनल के सामने ही दफना दिया गया था। स्थानीय लोगों का यह भी कहना है कि रात को टनल के अंदर से किसी के करहाने की आवाज आती है। दूसरा, वेगुनकोडोर रेलवे स्टेशन, पश्चिम बंगाल। यह रेलवे स्टेशन इतना ज्यादा डरावना है कि इसे वर्ष 1967 के बाद से ही बंद रखा गया है। आप भूत के खौफ का अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं कि पिछले 42 साल से इसे खोला नहीं गया। 1967 में एक रेलवे कर्मचारी ने पुरुलिया इलाके में रेलवे लाइन के पास सफेद साड़ी पहने एक महिला का भूत देखने का दावा किया। कुछ दिन बाद उस कर्मचारी की किन्हीं कारणों से मौत हो गई। अफवाह फैली कि यह भूत उस महिला का है जिसकी मौत एक एक्सीडेंट में हुई थी। अफवाह फैलने लगी और लोगों ने किस्से बनाने शुरू कर दिए। ये कहानियां इतनी तेजी से फैली कि रेलवे कर्मचारी तक डरने लगे और उन्होंने यहाँ काम करने से ही इनकार कर दिया। कर्मचारी यहाँ पोस्टिंग कराने से भी डरने लगे, जिसके बाद इसे बंद करना पड़ा। तीसरा, एमजी रोड मेट्रो स्टेशन, गुड़गांव। गुड़गांव के एमजी रोड मेट्रो स्टेशन को भी भूतिया मेट्रो स्टेशन माना जाता है। लोग कहते हैं कि यहाँ एक दुर्घटना में एक महिला की मौत हो गई थी, तभी से उसकी आत्मा यहाँ भटकती रहती है। कहते हैं कि यह मेट्रो ट्रेन के शीशों में से अपनी आंखें और जीभ निकालकर लोगों को डराती है। चौथा, रविंद्र सरोवर मेट्रो स्टेशन, कोलकाता। कोलकाता का रविंद्र सरोवर मेट्रो स्टेशन भी भूतिया स्टेशनों में से एक है। कहते हैं कि यहाँ के ट्रैक पर कूदकर आत्महत्या करने वालों की आत्माओं का यहाँ पर वास है। रात 10:30 बजे यहाँ से आखिरी मेट्रो स्टेशन गुजरती है। उस समय कई मुसाफिर और मेट्रो के ड्राइवरों ने भी इस चीज का अनुभव किया है कि मेट्रो ट्रैक के बीच अचानक कोई धुंधला साया प्रकट होता है और पल में ही गायब हो जाता है। पांचवा, द्वारका सेक्टर 9 मेट्रो स्टेशन, दिल्ली। द्वारका दिल्ली का प्रसिद्ध मेट्रो स्टेशन है, लेकिन लोगों की माने तो यहाँ एक लड़की की आत्मा का वास है। लोगों का कहना है कि यहाँ एक सफेद साड़ी में भूतनी अक्सर दिखती है। कभी कभी तो यह भूतनी कारों का पीछा भी करती है, उनके दरवाजे खटखटाती है और बात न सुनने पर थप्पड़ तक मार देती है। देर रात सफर करने वाले राहगीरों के लिए यह आफत है। लुधियाना रेलवे स्टेशन, इस स्टेशन की एक अनोखी कहानी है। यह स्टेशन अन्य रेलवे स्टेशनों की तरह भूतिया नहीं है। आरक्षण केंद्र के एक कोने में छोटा सा कमरा है, जिसमें कभी कंप्यूटर आरक्षण प्रणाली CRS के अधिकारी सुभाष नौकरी करते थे। उनको अपनी नौकरी से बहुत लगाव था। एक दिन इसी छोटे कमरे में सुभाष का देहांत हो गया। लोगों का मानना है कि इस कमरे के आसपास से गुजरने पर सुभाष की आत्मा पीठ पर चिकोटी काटती है। लोग कहते हैं कि सुभाष को अपनी नौकरी से प्रेम था, इसलिए उनकी आत्मा नहीं चाहती कि उनकी कुर्सी पर कोई और बैठे। यही वजह है कि वह बिना छुट्टी लिए रोज काम पर आ जाते थे। अब इस कमरे को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया है। हम जब भी ट्रेन का सफर करने के लिए जाते हैं तो कुछ पल रेलवे स्टेशन पर भी बिताते हैं, लेकिन वही कुछ लोग जिंदगी ही नहीं, मौत के बाद का समय भी इन स्टेशनों पर बिताते हैं और आने जाने वाले मुसाफिरों को अपना होने का एहसास दिलाते हैं। और इन कुछ लोगों की वजह से ये स्टेशन भूतिया हो चुके हैं। हम आपके लिए ऐसी ही अनसुलझी कहानियां लाते रहेंगे। अगर आपका भी किसी भूत से पाला पड़ा हो तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, हम उसे अपनी अगली वीडियो में ऐड करेंगे। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और फैमिली मेंबर्स के साथ भी शेयर करें। और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं अपना कीमती समय देने के लिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।